India's coronavirus count is now over a million, and the pandemic has devastated the economy in the last 100 days. Every single sector has been hit, but probably none more so than tourism. Last year, TripAdvisor had named Jaipur as the best tourist destination in India, but this year, the Pink City's landmarks wear a deserted look. Our colleague Anu Sharma reports on the impact on Jaipur's tourism ecosystem that employs lakhs of people. Take a look. Rajasthan says Padharo Mhare Desh to over 5 crore tourists on an annual basis. Jaipur, the pink city, has world heritage sites like the Jantar Mantar, Amer Fort. There are other tourist hotspots like the Pyaas Ki Kachori, the famous Lassi Wala on MI Road. There is also your Hawa Mahal, the Jal Mahal. All of these tourist sites wear a deserted look because of COVID. COVID-19 has changed the landscape, and today we do a status check. टूरिस्ट से तो हमारा सारा नेटवर्क चलता था, अब टूरिस्ट ही नहीं है तो हम लोग जीरो पे चल रहे हैं अभी, और आगे भी हमें लगता है कि अभी 2-4 महीने तक तो कोई भी संभावना है नहीं। अभी तक मान लो हमने अगर 45 दिन के अंदर 30-35 हज़ार की मुश्किल सेल करी है, पर डे की 700-800 रुपये की सेल की है बस, बाकी इससे तो कोई फ़ायदा नहीं है। पहले तो 10-15 हज़ार रुपये होता ही था, 10 हज़ार तो मान ही लो आप, इतना तो चलता ही है, बाजार में बैठे हैं दुकान लेके। तो मैं लगभग 20 साल से आ रहा हूँ यहाँ पे। कभी आपने ऐसा माहौल देखा? जी नहीं, फर्स्ट टाइम है कि ये लॉकडाउन के बाद बहुत ज़्यादा भीड़ कम हो गई है। पहले हम वहाँ उधर काउंटर से लेते थे और लाइन लगा के लेने पड़ते और 10 से 15 मिनट खड़ा रहना पड़ता था, अब आते मिल जाता है सामान। भीड़ बिल्कुल नहीं है, माल भी कम है दुकान में, कर्मचारी भी कम है। डर तो खाने की इच्छा होती है आ जाते हैं, डर तो नहीं लगता। कोरोना की वजह से 21 मार्च को मैंने दुकान मंगल की थी और 1 जून को खोली, वो भी केवल 2-4 दिन तो मैंने 20-20 किलो दूध से काम चलाया। मैं खुद भी डर रहा था यहाँ आने से, वर्कर्स को बुलाने में भी डर रहा था और ग्राहक आने वाले भी डर रहे हैं। अब धीरे धीरे काम में थोड़ा सा उठाव आया है, कभी 20% 25% ऐसे काम चल रहे हैं। टूरिस्ट बिल्कुल बंद है, कोई इक्की दुक्की गाड़ी आती है तो आती है, नहीं तो टूरिस्ट बिल्कुल बंद है। और टूरिस्ट की वजह से हमारा काम खूब अच्छा चलता था। मैं पापड़ बेचता हूँ, 10 रुपये का एक बेचता हूँ, 15 या 20 पापड़ बिक जाते हैं। अभी काम है नहीं है ना? हाँ, काम नहीं है अभी, बिल्कुल ही काम नहीं है। कब से? ये माहौल हुआ था, कर्फ्यू लगा था उसके बाद में। अब कुछ नहीं बिकता? अब तो नहीं, कुछ भी नहीं बिकता। कितने बच्चे? 3 बच्चे। क्या करते हैं? एक तो खातीपुरा होटल में काम करता, एक यहाँ फोटो खींचता था, ये घर पर रहता है। तो जो फोटो खींचता था वो क्या करता है? अब घर पर रहता है। कौन? बिचला वाला। अच्छा। और छोटा वाला घर ही रहता है। क्यों घर रहता है? काम नहीं है यहाँ पे? काम नहीं है। This is the time of the year when lakhs of people whose livelihood depend on the tourism industry in Jaipur await the arrival of international passengers. But right now that is not the case. They await the resumption of international flights, they await the return of passengers with whom they can do khamma ghani. This is me, Anu Sharma, reporting from Jaipur with camera person Balbir Singh. Well, tourism continues to be impacted, as Anu was reporting there from one of India's tourist hotspots. Now, wounds from walking back to their villages are still fresh for migrant workers. As they now slowly start trudging back to urban centres, confidence is low, apprehensions are high. But in a conversation with our colleague Ashmit Kumar, many migrant workers who have returned, for instance, to Delhi, say that they have little choice but to travel back to try and find a source of income. Take a look. Well, many say that the hardest hit by the lockdown and by the COVID pandemic in economic terms have been the migrant laborers. The estimates vary. The government says there are as many as 4 crore migrant workers. There are some estimates which peg the figure as high as 8 crore. So given that this is a key stress group, we decided we'll reach out to them. We'll have a word with them to get an understanding from their perspective as to what are the pain points that they've felt over the last 60 to 90 days. Let's go across to them and let's get their word in on the pain that we know that they've felt. Let's go across to them. आप में से सबसे पहले बताइए कि कितने लोग हैं जब लॉकडाउन किया था सरकार ने तो वापस गए थे? आप बता रहे थे आप यहाँ से पैदल बिहार तक गए? पैदल गया था, पैदल नहीं गए, बहुत ज़्यादा गया पैदल। तो जब वापस जब जा रहे थे तो उस टाइम ऐसी कुछ सुख सुविधा आई थी सरकार की तरफ से, जो उन्होंने कुछ साधन दिए थे कुछ खाने को?
कोई सुविधा नहीं, कुछ खाने होने की नहीं। अब सवाल, अब आज की डेट में लोग ये पूछ रहे हैं कि हमारे जो भाई बहन जो माइग्रेंट वर्कर्स जो वापस गए थे, वो जब वापस आ रहे हैं तो क्या सरकार इतना कर रही है ताकि उनको आश्वासन दे कि आप वापस आएँ और किसी तरीके से आपको काम मिलेगा, खाना की कुछ राहत मिलेगी? आप बताएं, आप राजस्थान गए थे? हाँ जी, राजस्थान गए थे। तो हमें काम धाम मिला नहीं सर, यहाँ तो राजस्थान जाना पड़ा हमें। तो अब जब वापस आ रहे हैं तो किसी तरीके का आश्वासन मिला है? नहीं नहीं नहीं, कुछ काम मिलेगा नहीं, कुछ राहत मिलेगी नहीं। तो आप सब जब यहाँ पे काम कर रहे हैं, एक जो मुद्दा बार बार उठता है कि जो सबसे बड़ी जो डिमांड होती है वो है भूख की डिमांड, खाने का। तो खाने की तरफ से सरकार ने कई योजनाएं निकाली थी, उससे क्या कुछ राहत मिली थी इस पूरे टाइम में 60 से 90 दिन में, जहाँ पे कुछ खाने का कई योजनाएं थी कि आपको अन्न मिलेगा आपके परिवार को, उसमें कुछ आपको राहत मिली हो तो बताएं? नहीं नहीं नहीं, वो सब कुछ नहीं मिला हम लोग को। स्कूल में जब खाना चला ना तो हम लोग को खाना मिला, उसके बाद बंद हो गया तो हम लोग काम लग गया, तो हम लोग कमा उगा करके अपना खरीद करके बेच करके खाने लगे। और आप बताइए, यहाँ पे ये जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना थी जिससे बोला गया था कि आपके परिवार को ये दिया जाएगा राशन कार्ड के थ्रू, आपको गेहूं दिया जाएगा, चावल दिया जाएगा, ऐसी कुछ वो सब मिल रहा है? वो सब मिल रहा है जी, हर पर मिलता है यहाँ। पर आप एक बात बताइए, अब ये तो हो गया, लेकिन एक मुहिम छेड़ी गई थी, सुप्रीम कोर्ट तक भी केस गया था कि एक रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, सबका आंका लिया जाएगा, कितने लोग हैं, उनको कैसे राहत दी जाए, तो ऐसा कुछ हुआ है सरकार की तरफ से? कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ सरकार की तरफ से, ऐसी नहीं, कुछ नहीं, है कुछ नहीं। आपका आंका लिया जा रहा है? नहीं कुछ नहीं। आप सबके पास राशन कार्ड है? जी हमारे पास है। अच्छा, आपके पास है, आप बता रहे हैं आपके पास नहीं, आपके घर में है। तो ये किस्सा मेरे को बताइए कि जब राशन कार्ड घर पे है तो यहाँ पे खाने का आप कैसे सुविधा ले पाते हैं जो सरकार गेहूँ बांट रही है, दाल बांट रही है? सर तो दिए गए थे वैसे, जैसे किराए पर लोग रहते हैं ना, उनको भी दिया गया वैसे राशन। तो अब ये मेरे को बताइए कि चलो ठीक है, अब ये लॉकडाउन हुआ, लोग वापस गए, क्या आपको वो अंदर से आश्वासन है, कॉन्फिडेंस है कि आप वापस शहरों में आए हैं? आपको कहाँ से कॉन्फिडेंस आ रहा है, या ये पेट की मार है एक तरीके से? पेट की मार है ये। पर आपको मतलब अब ये भी दुविधा होगी कि अब काम मिलेगा तो ही हम पैसे वापस भेज पाएंगे जी, तो ऐसे काम मिल पा रहा है जी? कभी सब मिला, कभी से नहीं मिलता। बताइए, यहाँ पे तो सहमति है कि काम मिल पा रहा है? मिल रहा है, थोड़ा बहुत काम मिल रहा है, काम चल रहा है, ये बात नहीं है कि तो नहीं। आपने ये बात अपने गांव में भी बात बताई है कि यहाँ पे ऐसे काम मिल रहा है, लोग वापस आने? आप अपने गांव का किस्सा बताइए, लोग वापस आ रहे हैं? हाँ वापस आ रहे हैं ऐसी, तो यहाँ पे वो थोड़े आश्वासन है। पर सरकार की तरफ से ऐसे कुछ है कि आप आइए, आपकी हम योजना देंगे? नहीं नहीं नहीं, ये सब कुछ नहीं है। So that's the word, you're hearing it first from the migrant workers themselves. They say that while there has been some sporadic help from the government in terms of grain distribution, but in terms of confidence while coming back home, in terms of their wages, in terms of work, there is a severe lack of confidence. But nonetheless, they do find themselves coming back, returning to centers, urban centers like Delhi, for nothing else but for means of an income to sustain themselves. That is the driving factor here, not the confidence that they might enjoy. So again, the word coming in from the migrant workers themselves.